Good morning, friends. Today we will start with capital gains. Okay. Now, we have done as of now three heads of income. Income from salaries, and then we have done income from house property, and then we have done PGBP. Now, I have told you income will be either exempted or it will be taxable. If it is exempted, then all those exempted incomes are mentioned in Section 10 of Income Tax Act 1961. And if it is taxable, then we have to first determine under which head of income it is taxable. Okay. So, for every head, there is one chargeability section. And if conditions of those chargeability sections are satisfied, then income will fall under that particular head. So, for capital gain, we have chargeability section 45. Any profit or loss arising from transfer of capital asset will be chargeable to tax under the head capital gains. In the year in which transfer took place. Subject to exemptions under Section 54. So basically, whenever you sell any asset, right? You might have profit or loss arising from sale of such asset. So that profit and loss will be capital gain, right? Asset bech ke jo profit aata hai na, right? Apne accounts mein kiya hai, kai saalon tak apne asset ko use karte, and then after some period of time, we sell those assets, right? So any profit or loss arising from transfer. Now, what does the word transfer here mean? Transfer means sale. Right, exchange by whatever name called. Compulsory acquisition under any law by government. Conversion of capital asset into stock in trade. तो transfer का definition थोड़ा बड़ा है, मतलब broader prospect से हम लोग को देखना पड़ेगा, right? तो transfer खाली मतलब ये नहीं होता कि sale. Transfer means sale, compulsory acquisition. अगर मैंने capital asset को मेरे stock in trade में convert कर दिया, मतलब मैं उस चीज का dealer बन गया, right? Suppose I have investment in real estate. Now, after some period of time, I have decided that I want to be a real estate dealer. So those investments now will be held as stock in trade, right? Sale, exchange, compulsory acquisition, conversion of capital asset into stock in trade. Ye sab cheez mere transfer ke definition mein aayega. Thoda bada hai. Similarly, the word capital asset. This also needs to be defined. We will deal it later on. Right? Jis saal humne sale kiya, usi saal capital gain tax lagega. Will be chargeable to tax under the head capital gain in the year in which transfer took place.
subject to exemption under section 54. तो ये हम लोग पढ़ेंगे. सपोज आई हैव सोल्ड वन हाउस एंड उसके बदले में मैंने एक दूसरा घर खरीद लिया, तो जो भी बेच के जो भी प्रॉफिट आया उस पर टैक्स नहीं लगेगा. इफ आई बाय अ न्यू हाउस, राइट, सपोज आई सोल्ड अ हाउस एंड मैंने उन पैसे को कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट में, देन ऑल्सो कैपिटल गेन नहीं लगेगा, राइट. सो द चार्जेबिलिटी सेक्शन सेज इट वेरी क्लियर, एनी प्रॉफिट और लॉसेस arising from transfer. Transfer, as of now, you simply understand sale. Any profit or loss arising from transfer of a capital asset, right? जैसे stock in trade capital asset नहीं होता है. Agricultural land in rural area, ये capital asset नहीं है. कोई personal asset capital asset नहीं माना जाएगा. So capital asset basically immovable होना चाहिए, business वाला होना चाहिए, right? So, ये सब चीज मैं आपको बताऊंगा. सो एनी प्रॉफिट और लॉस अराइजिंग फ्रॉम ट्रांसफर ऑफ कैपिटल एसेट विल बी चार्जेबल टू टैक्स अंडर द हेड कैपिटल गेन्स इन द ईयर इन विच ट्रांसफर टू प्लेस सब्जेक्ट टू एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 54. नाउ 54 भी है, 54 बी है, 54 एफ है, राइट, 54 ई सी है. सो मैं सेक्शन 54 मतलब इसमें सारा सेक्शन आ गया. क्लियर, आइए. So next, I will explain you what comes under capital asset. क्योंकि वही एसेट का सेल कैपिटल गेन में टैक्सेबल होगा जो कैपिटल एसेट नेचर का है, राइट. एंड इसका डेफिनेशन इज कंटेन्ड इन सेक्शन 2 सबसेक्शन 14. Any property held by an SSE whether for business or not, राइट. इसके कुछ कुछ एक्सक्लूजन्स हैं, मतलब ये कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा. जैसे स्टॉक इन ट्रेड कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा. पर्सनल मूवेबल कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा. सपोज बिजनेस में एक मोटर कार है, उसको बेच दिया गया है ना, मोटर कार मूवेबल है बट वो पर्सनल नहीं है, तो वो कैपिटल एसेट माना जाएगा. राइट, मेरा एक रेसिडेंशियल हाउस मैंने बेचा है, रेसिडेंशियल पर्सनल है बट इमूवेबल हो गया, समझ गया ना. तो जो पर्सनल मूवेबल है उसी को हटाया गया है कैपिटल एसेट की डेफिनेशन से. एग्रीकल्चरल लैंड इन रूरल एरिया, अगर कोई अर्बन एरिया में मेरा जमीन है तो वो कैपिटल एसेट माना जाएगा. Gold bonds, right? Personal movable के exclusions हैं. इसका मतलब
These are capital asset. एक्सक्लूजन का एक्सक्लूजन मतलब ये सब कैपिटल एसेट माना जाएगा, ज्वेलरी पर्सनल मूवेबल है बट वो कैपिटल एसेट माना जाएगा, आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन ये कैपिटल एसेट माना जाएगा, ड्रॉइंग्स कैपिटल एसेट माना जाएगा, पेंटिंग्स और स्कल्पचर ये भी कैपिटल एसेट माना जाएगा। एनी वर्क ऑफ आर्ट, दीज आर पर्सनल मूवेबल बट इट विल बी रिगार्डेड एज कैपिटल एसेट, एक्सक्लूशन का एक्सक्लूशन। एनी सिक्योरिटीज हेल्ड बाय FII फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर एज पर सेबी रेगुलेशंस। तो बेसिकली इनको छोड़ के सब चीज कैपिटल एसेट माना जाएगा। इसको छोड़ दीजिए आप, बाकी सारा आपका कैपिटल एसेट माना जाएगा। तो मैंने क्वेश्चन पहले ही पढ़ लेना है, मैंने क्वेश्चन पहले ही पढ़ लेना है। ठीक है, ओके, नाउ टाइप्स ऑफ कैपिटल एसेट बेसिकली डिपेंड्स अपॉन पीरियड ऑफ होल्डिंग, डिपेंड्स अपॉन पीरियड ऑफ होल्डिंग। लेस देन इक्वल टू 12 मंथ शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट, ग्रेटर देन 12 मंथ लॉन्ग टर्म, लेस देन इक्वल टू 24 शॉर्ट टर्म, ग्रेटर देन 24 लॉन्ग टर्म, लेस देन इक्वल्स टू 36 शॉर्ट टर्म, ग्रेटर देन 36 लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म का कैलकुलेशन अलग तरीके से होता है, लॉन्ग टर्म का कैलकुलेशन अलग तरीके से होता है, मैं आपको दिखाता हूं। पीरियड ऑफ होल्डिंग मतलब डेट ऑफ परचेज से लेके डेट ऑफ ट्रांसफर दैट इज सेल, जनरली। नाउ कौन कौन से एसेट में क्या क्या है ये अपने इसमें बात करेंगे।
सिक्योरिटीज लिस्टेड इन रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज। यूनिट ऑफ इक्विटी ओरिएंटेड फंड ऑब्लिक यूटीआई 0 कूपन बॉन्ड। इन तीनों एसेट के केसेस पे अपन 12 महीना चेक करेंगे। 12 महीना से कम तो शॉर्ट टर्म, 12 महीना से ज्यादा तो लॉन्ग टर्म पीरियड ऑफ होल्डिंग। अनलिस्टेड शेयर्स लैंड बिल्डिंग इन सब में अपन 24 महीना चेक करेंगे। अनलिस्टेड सिक्योरिटीज अदर देन शेयर्स, इसका मतलब ये हो गया डिवेंचर। अदर एसेट्स तो 12 महीना में लिस्टेड सिक्योरिटीज, लिस्टेड सिक्योरिटीज रिलायंस का शेयर मैंने खरीदा है तो 12 महीने के अंदर अंदर बेच दिया तो शॉर्ट टर्म, 12 महीने के बाद बेचा तो लॉन्ग टर्म, उसी हिसाब से कैलकुलेशन होगा। पटवारी इंटरनेशनल लिमिटेड का शेयर मैंने खरीदा है, जाहिर सी बात है मेरा कंपनी अनलिस्टेड है तो 24 महीना देखा जाएगा। लैंड एंड बिल्डिंग में 24 महीना देखा जाएगा। ज्वेलरी अदर एसेट, रेसिडेंशियल हाउस अदर, रेसिडेंशियल हाउस तो इधर आ गया, लैंड एंड बिल्डिंग में आ गया। बिजनेस मोटर कार मूवेबल है बट पर्सनल नहीं है तो ये कैपिटल एसेट माना जाएगा। राइट एक नोट है, कैपिटल गेन्स अराइजिंग फ्रॉम ट्रांसफर ऑफ मार्केट लिंक्ड डिवेंचर्स एंड यूनिट ऑफ स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड
Always short term. Irrespective of. Period of holding. हमेशा ये शॉर्ट टर्म ही माना जाएगा। ठीक है, आइए। सो अभी तक मैंने आपको कैपिटल एसेट का डेफिनेशन बता दिया और टाइप ऑफ कैपिटल एसेट शॉर्ट टर्म कब माना जाएगा, लॉन्ग टर्म कब, इसका कंप्यूटेशन समझना बहुत जरूरी है। कंप्यूटेशन ऑफ शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, कंप्यूटेशन ऑफ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेस ट्रांसफर से रिलेटेड खर्चा, ब्रोकरेज ऑन सेल, ट्रांसफर से रिलेटेड खर्चा दैट इज ब्रोकरेज ऑन सेल। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट मींस एनी एडिशन टू द एसेट। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन एसटीसीजी, एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 54B ऑब्लिक 54D, सो दिस इज टैक्सेबल एसटीसीजी। एफ वी सी लेस
Expenses for transfer means brokerage on sale. This is net sales consideration. Now, in case of long term, you need to adjust it with the inflation. Right? So that is why we call it as index cost of acquisition. We call it as index cost of acquisition. That is cost of acquisition into CII, means cost inflation index. It is given by income tax department every year. Means you need to adjust the cost of acquisition. You need to bring it to today's inflation value. CII. For the year in which asset is transferred divided by CII for the year in which asset was first held by SSE or previous year 0102, whichever is latter. It means indexation will start from 2001-2. If I have acquired the asset in 1998, it doesn't matter. My indexation will start from 0102. This is very important, whichever is latter. If I have acquired in 2004-5, my indexation will start from 2004-5. But if I have acquired prior to 0102, then my indexation will start from 0102. Indexed cost of improvement. That is cost of improvement, CII, for the year in which asset is transferred in which improvement took place. इसको बोलेंगे LTCG. Less exemption. नॉर्मल 54 का भी मिलेगा, 54 बी का भी मिलेगा, 54 डी भी मिलेगा, 54 ईसी भी मिलेगा, 54 एफ भी मिलेगा.
ये हमारा आ गया फॉर्मेट, देख लीजिए जब हम लोग सम करेंगे तो और बेटर क्लैरिटी मिलेगा। ठीक है, शॉर्ट टर्म अगर है तो इंडेक्सेशन का झमेला नहीं है, ये जो सीआईआई है ना ये दे देगा नोट। जैसे प्रीवियस ईयर 0102 का है 100 और 0304 का है आई गेस 348 एग्जैक्टली, मेरे को याद नहीं है, मैं देखूंगा तो मैं आपको बता दूंगा। सॉरी, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर, ये 0102 का है और ये आज इस साल का है, जिस साल हमारा जो प्रीवियस ईयर है। बीच का और भी होगा बट वो क्वेश्चन में आपको दे देगा। एसटीटी इज नॉट रिगार्डेड एज एक्सपेंसेस फॉर ट्रांसफर, एसटीटी इज नॉट रिगार्डेड एज एक्सपेंसेस फॉर ट्रांसफर। जो शेयर्स पे हम लोग एसटीटी देते हैं ना वो ब्रोकरेज नहीं है। एनी इंप्रूवमेंट बिफोर 1/4/2001 इज नॉट कंसिडर्ड। इफ कैपिटल एसेट इज अक्वायर्ड बिफोर 1/4/2001 देन एसएससी हैज द ऑप्शन टू टेक इधर परचेज प्राइस और फेयर मार्केट वैल्यू एज ऑन 1/4/2001 एज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। मतलब क्योंकि इंडेक्सेशन 2001-02 से ही स्टार्ट हो रहा है तो या तो आप पुराना परचेज प्राइस ले सकते हैं या आप फेयर मार्केट वैल्यू एज ऑन 1/4/2001 को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान सकते हैं। तो ज्वेलरी, लैंड एंड बिल्डिंग वगैरह के केसेस में क्या होगा, फेयर मार्केट वैल्यू हर साल बढ़ेगा। लॉन्ग टर्म में आप लोग को मालूम है अप टू 1 लाख एग्जेम्प्टेड होता है, उसके ऊपर वाला टैक्सेबल होता है। लेकिन अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा।
बॉन्ड्स एंड डिबेंचर्स में भी ये इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा एक्सेप्ट कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड। सो जब क्वेश्चन आएगा तो ये सब चीज का ध्यान रखना है हम लोगों को। इज इट फाइन एवरीवन? आप सबको समझ में आ रहा है? ठीक है, ना ये सब जनरल पॉइंट्स बता रहा हूं मैं। सपोज करिए मिस्टर एक्स ठीक है, मिस्टर एक्स गिफ्टेड द ज्वेलरी टू मिस्टर वाई। नाउ एक्स के पास में जो ज्वेलरी था वो वाई को मिल गया। गिफ्ट इज एन एग्जेम्प्टेड ट्रांसफर, देयरफॉर मिस्टर एक्स विल नॉट बी लायबल टू पे टैक्स अंडर द हेड कैपिटल गेन इन प्रीवियस ईयर 7-8 एज गिफ्ट इज एन एग्जेम्प्टेड ट्रांसफर। इसको टैक्स देने का दरकार नहीं है क्योंकि गिफ्ट एग्जेम्प्टेड ट्रांसफर है। ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर में मिस्टर वाई सोल्ड द ज्वेलरी फॉर रुपीज 13 लाख। मिस्टर वाई विल बी लायबल टू पे टैक्स अंडर द हेड कैपिटल गेन इन प्रीवियस ईयर 23-24।
important points. सबसे पहले पीरियड ऑफ होल्डिंग, वाइस पीरियड ऑफ होल्डिंग विल बी कैलकुलेटेड विथ रिस्पेक्ट टू प्रीवियस ओनर। ये खासियत है, कानून में लिखा है ये चीज। अगर आपको गिफ्ट इनहेरिटेंस में कुछ भी मिला है तो आपका पीरियड ऑफ होल्डिंग प्रीवियस ओनर से स्टार्ट होगा। मतलब दो हजार चार पांच से लेके 23-24 तक। और ये ज्वेलरी है, सिक्योरिटीज लिस्टेड इन स्टॉक एक्सचेंज नहीं है, इक्विटी ओरिएंटेड फंड नहीं है, ZCB नहीं है, अनलिस्टेड शेयर नहीं है, लैंड एंड बिल्डिंग नहीं है, अदर एसेट में फॉल करेगा। 36 महीना देखा जाएगा। इट इज मोर देन, तो दिस इज लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन टू वाई इज इक्वल्स टू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन टू प्रीवियस ओनर। इसका जो कॉस्ट है वो वही माना जाएगा जो प्रीवियस ओनर के लिए कॉस्ट था, क्योंकि मेरे को तो फ्री में मिला है। कंप्यूटेशन ऑफ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 13 लाख, लेस एक्सपेंसेस फॉर ट्रांसफर है नहीं, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। सो माय कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इज 40,000, सीआईआई फॉर द ईयर 23-24 जिस साल मैंने बेचा, When the asset was first held by me, period of holding previous owner से calculate हुआ है। मतलब in my period of holding previous owner का भी period of holding include किया जाएगा।
But indexation will be from the year in which the asset was first held by the SSE. When the asset was held by me, 7-8. Or 0102, whichever is later, so it will be 7-8 only. CII for the year in which asset was first held by SSE or previous year 0102, whichever is later. Just have a check. ठीक है सेवन एट इट इज 129 We don't have index cost of improvement. Equal to 40,000. Into 348 by 129 107907. One one nine two zero nine three. 119,293. Less exemption nil. इस तरीके से हम लोग को सॉल्यूशन करना है. गिफ्ट में मिलेगा प्री होल्डिंग प्रीवियस ओनर, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन प्रीवियस ओनर, इंडेक्सेशन मेरे को जब से मिला, तो जिस साल बेचा और मेरे को जिस साल मिला. तो CII ऑफ द ईयर 23-24 मैंने बता दिया और 7-8 का मैंने आपको देख के बता दिया, क्वेश्चन में दे देगा. ओके, नाउ व्हेन आई स्टार्टेड दिस इज सेक्शन 45. ओके, I told you transfer means lot of things. Transfer का मतलब sale भी होता है, transfer का मतलब exchange भी होता है, transfer का मतलब compulsory acquisition भी होता है, transfer का मतलब conversion of capital asset into stock and trade भी होता है. तो अभी हम लोग इस चीज, अभी हम लोग different different cases के भाई, ये तो simple this was a plain vanilla problem. Now we are going to cover different situations. ठीक है, इन सब चीजों का इस्तेमाल होगा व्हेन वी डू सम्स, राइट, व्हेन वी डू क्वेश्चंस वी विल बी यूजिंग दीज जनरल गाइडलाइंस. ओके, कन्वर्जन ऑफ कैपिटल एसेट इनटू स्टॉक इन ट्रेड.
conversion of capital asset into stock in trade. तो बेसिकली यहां पे दो टाइप का इनकम होगा, एक होगा बिजनेस इनकम और एक होगा कैपिटल गेन्स। रिमेंबर वन थिंग, बोथ इनकम्स will be chargeable to tax in the year in which stock in trade is sold. This is something very interesting. Let me just explain you with the help of an example. I acquired an asset for an amount of 50,000 in June 2003. Which I converted into stock in trade in the month of November 2022. The fair market value on the date of conversion is 450, and next year the stock was sold for 6,50,000. June 2003 means 0304. Purchased capital asset. November 22 means 2223. On this date, the fair market value was, now on this particular date, the capital asset ceases to exist because now it becomes stock in trade. So if I go by the definition, capital gain will be chargeable to tax in the year in which transfer took place. So transfer took place in 2223, but there is an exception. I know transfer has taken place in 2223, but it will be taxable in the year in which stock trade is sold. So from here to here, it will be capital gain, and from here to here, it will be business income. This capital gain also will be taxable in this. This business income also will be taxable in this year. Capital gain bhi 23-24 mein taxable hoga, business income bhi 23-24, tab becha jayega.
This gap is capital gain. And this gap is business income. Until the money is realized, capital gain taxable nahi hoga. I know capital gain transfer is taking place in 22-23, but it will be taxable in 23-24 when the asset is when the stock in trade is sold. Generally, jis saal transfer hota hai. उसी साल टैक्सेबल होता है, बट यहां पे डिफरेंट ईयर है. ट्रांसफर हो रहा है, '22-'23 ईयर ऑफ टैक्सेबिलिटी, '23-'24. सो वी हैव टू टाइप्स ऑफ इनकम. Income arising on sale of converted stock in trade. When we have sale proceeds 6,50,000, fair market value on the ठीक है. नेक्स्ट वी हैव कैपिटल गेन. फॉर दैट फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट पीरियड ऑफ होल्डिंग, दैट इज जून 2003 टू नवंबर 2020. So this is long-term capital asset. However, CG taxable in the year 23-24. Full value of consideration means fair market value on the date of conversion. Because beyond this, whatever is appreciation, that is stock in trade. So that will be business income. So in case of capital gain, only fair market value up to the date of conversion will be regarded as full value of consideration. यहां से यहां कैपिटल गेन, ऑब्वियसली हम लोग इसका इंडेक्सेशन करेंगे. ICOA, और यहां से यहां बिजनेस इनकम. कुछ है नहीं एक्सपेंसेस फॉर ट्रांसफर वगैरह, इसलिए हम लोग शॉर्ट में कर रहे हैं. 50,000 में खरीदा इनटू CII फॉर द ईयर 22-23 लेंगे. ट्रांसफर 22-23 का हुआ, टैक्सेबल 23-24 में हो रहा है.
बाईस तेईस का 331 और 3-4 का 109। पचास हजार इंटू 331 डिवाइडेड बाय 109, 151,835।298,165। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग इन एग्जाम। ठीक है, आइए। मिस्टर मिथुन परचेज 100 इक्विटी शेयर ऑफ गुड मून कंपनी लिमिटेड ऑन 1 अप्रैल 2007। ओके फाइन, फर्स्ट अप्रैल 2007। ओके, ओके, ओके। बोनस शेयर मिला है दिसंबर 22 में 1:1। बोनस शेयर्स, 100 इक्विटी शेयर,
नील बोनस शेयर का कोई पैसा थोड़ी दिया हमने। ठीक है अक्टूबर 23 में सबको मैंने बेच दिया है। एसटीटी को ट्रांसफर नहीं माना जाता है। नॉट एक्सपेंस फॉर ट्रांसफर, ये हम लोगों को मालूम है ऑलरेडी, वी नो दिस। तो बेसिकली हम लोग यहां पे अलग अलग कैलकुलेशन करेंगे। दीज आर रिगार्डेड एज ओरिजिनल शेयर्स एंड दीज आर बोनस शेयर्स। ओके नाउ क्वेश्चन में क्लियरली बोला है मिस्टर मिथुन पेज टैक्स अंडर डिफॉल्ट टैक्स इज एम बात का बात है। अज्यूमिंग दैट ही हैज नो इनकम अदर देन गिवन अबव फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स ऑफ गुड मून कंपनी लिमिटेड। अच्छा एसटीटी लग रहा है, मतलब लिस्टेड शेयर्स हो गया, पब्लिक इशू फॉर पीरियड ऑफ होल्डिंग 12 months will be considered. Yes or no? ठीक है लिस्टेड इक्विटी शेयर्स। अच्छा डिविडेंड भी मिला है हम लोगों को।
डिविडेंड तो अदर सोर्सेस में जाएगा ना। डिविडेंड इनकम इज ऑलवेज अदर सोर्सेस। सो 200 शेयर्स इनटू 10 दैट कम्स टू 2000। ठीक है, ओके। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल डू फॉर ओरिजिनल शेयर्स, दैट इज 100 इक्विटी शेयर्स। व्हाट इज माय पीरियड ऑफ होल्डिंग? फर्स्ट अप्रैल 07 से लेके 1st October 23। लॉन्ग टर्म कैपिटल, ठीक है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, नाउ व्हाट डिड आई टेल यू? If the asset is acquired before 1st April 2001, in that case we have that option. But share ke case mein, for in case of shares, cost of equity shares acquired before 1st Feb 18. Before 1st Feb 18 will be calculated as follows. How we are going to calculate? कैसे कैलकुलेशन करना है हम लोगों को, मैं आपको बताता हूं। हम लोग लेंगे हायर ऑफ नंबर वन एक्चुअल कॉस्ट। एक्चुअल कॉस्ट इज 1000 पर शेयर। हायर ऑफ वन एंड टू, टू में लेंगे लोअर ऑफ सेल प्रोसीड्स, दैट इज 4000 पर शेयर एंड फेयर मार्केट वैल्यू एज ऑन 31st January 18, दैट इज 2000 पर शेयर। ये लॉ बनाया गया है। पहले क्या था, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ऑन लिस्टेड इक्विटी शेयर एग्जेम्प्टेड हुआ करता था। बट उसके बाद गवर्नमेंट ने जनवरी 2018 के बाद इसको टैक्सेबल कर दिया। अर्लियर लिस्टेड लॉन्ग टर्म इक्विटी शेयर्स, अर्लियर व्हाट वाज द लॉ? अर्लियर लिस्टेड इक्विटी शेयर्स
लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट एग्जेम्प्टेड होता था। बट दिस इज नो लॉन्गर प्रीवेलिंग। नाउ व्हाट इज प्रेजेंट? लिस्टेड इक्विटी शेयर्स, लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट, एक्सीडिंग 1 लाख इज टैक्सेबल। ठीक है, इसमें एक चीज और डाला गया, नो इंडेक्सेशन बेनिफिट। इसी को बोलते हैं सेक्शन 112A। मैंने बताया ना, ये देखिए, दो केस में इंडेक्सेशन बेनिफिट नहीं मिलेगा, बॉन्ड्स डिबेंचर में नहीं मिलेगा, मतलब लॉन्ग टर्म होने के बावजूद भी इंडेक्सेशन नहीं मिलेगा। क्योंकि 112A बोलता है 1 लाख के ऊपर कैपिटल गेन लॉन्ग टर्म है तो वो टैक्सेबल होगा एट द रेट 10%। टैक्स रेट्स अपने को मतलब नहीं है। पहले ये पूरा एग्जेम्प्ट होता था सेक्शन 1038 में, लेकिन अब क्योंकि ये टैक्सेबल हो गया है पहले तो अपन यहीं पे खत्म कर देते थे। लॉन्ग टर्म है, लिस्टेड है, एग्जेम्प्टेड, गलत है ये, दिस इज नो मोर एग्जेम्प्टेड। तो एग्जेम्प्टेड नहीं है तो कॉस्ट भी निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर बिफोर फरवरी 18, सो हायर ऑफ दिस एंड दिस, हायर ऑफ 1 एंड 2, 2 में है ये दो चीज का लोअर, सो दैट इज 2000 पर शेयर। जैसे अपना जीएवी निकालते थे ना, हायर ऑफ एक्सपेक्टेड रेंट एंड एक्चुअल रेंट, ऑन एक्सपेक्टेड होता था हायर ऑफ ग्रॉस म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट रेस्ट्रिक्टेड टू स्टैंडर्ड, वैसा ही है यहां पे। सेल प्रोसीड्स और फेयर मार्केट वैल्यू में लोअर जो आएगा उससे एक्चुअल कॉस्ट को कंपेयर करके हायर वाला लेंगे। वहां पे पहले हायर और फिर लोअर था, यहां पे पहले लोअर एंड देन फिर हायर, क्योंकि कॉस्ट जितना ज्यादा लोगे उतना बेटर है। तो सेल प्रोसीड्स एंड फेयर मार्केट वैल्यू में जो लोअर है वो, उसके बाद एक्चुअल कॉस्ट और जो आएगा उसमें हायर। राइट right? बेनिफिट ऑफ इंडेक्सेशन नॉट अवेलेबल।
So this is period of holding, this is cost of acquisition. Very simple. So computation of taxable LTCG. हंड्रेड शेयर्स एट द रेट 4000 करके बेचा है ना, 4 लाख लेस ओनली ब्रोकरेज 4 लाख का 1%, ओनली कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, नो इंडेक्सेशन बेनिफिट. वी हैव ऑलरेडी गॉट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन एज 2000 पर शेयर. For other assets, it is 1/4/2001, and for equity shares, it is 1st February 2018. ये डेट याद रखना, क्योंकि पहले तो एग्जेम्प्टेड हुआ करता था, तो कॉस्ट निकालने का दरकार नहीं है, लेकिन अब ये टैक्सेबल हो गया 1 लाख से ऊपर वाला, तो उसके लिए अपन को कॉस्ट से पहले ये निकालना पड़ेगा. दिस इज फॉर इक्विटी शेयर्स. And when I gave you just the write up, this is for other assets. Generally, out here we take higher only. Okay. This is taxable LTCG. However, tax will be paid only on 96,000. Tax only on 96,000 at the rate 10%. 1 lakh is exempted, exceeding 1 lakh. Now we talk about bonus shares. December 1, 2022, 1 October 2023. This is short term.
Actual cost is nil. शॉर्ट टर्म इंडेक्सेशन होता भी नहीं है। लिस्टेड इक्विटी शेयर्स, शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन टैक्सेबल अंडर सेक्शन 111A। फिफ्टीन परसेंट। टैक्स रेट से अपन को मतलब नहीं है। सौ शेयर्स को 4000 करके बेचा है, ये आपके करिकुलम में नहीं है। टैक्स लाइबिलिटी वाला पार्ट आपके करिकुलम में नहीं है। वी विल डू इट लेटर ऑन, एज ऑफ नाउ नॉट रिक्वायर्ड। खाली अभी हमको गेन निकालना है। ठीक है, तो पहले ये एग्जेम्प्टेड हुआ करता था इसलिए कॉस्ट का दरकार नहीं था, लेकिन अब ये टैक्सेबल हो गया है। इसके बाद अगर खरीदा है फेब 2018 के बाद, तो जो एक्चुअल कॉस्ट है वही मेरा कॉस्ट, लेकिन इसके अगर पहले खरीदा तो इस तरीके से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आएगा। लिस्टेड इक्विटी शेयर्स है
तो ये सेक्शन 112A 1 लाख के ऊपर टैक्सेबल, इसमें इंडेक्सेशन नहीं मिलता है। शॉर्ट टर्म इंडेक्सेशन वैसे ही नहीं होता, 12 महीना के अंदर अंदर है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोनस शेयर का नील होता है। और लिस्टेड इक्विटी शेयर शॉर्ट टर्म पे 15% टैक्स है। ठीक है, ओके, बाय।